हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपने घर में जो मेन मीटर के पास में आपका फ्यूज़ लगा होता है, अगर वो कभी उड़ जाता है, मतलब कि उसमें शॉर्ट सर्किट होता है, तो आप उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो आइए मैं आज आपको ये चीज़ सिखाऊंगा अपने आप। तो पहले तो आप इस पर नज़र डाल लीजिए। जो मेरे पास फ्यूज़ है मेन मीटर का, वो है 16A HP L कम ब्रांड का और 240 वोल्ट्स। और नीचे थोड़ा बहुत लिखा हुआ है, आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए। ये लीजिए। तो ये एक टाइम की मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छी कंपनी है, तभी हमारे घर में लगा। तो ये देखिए AC/DC है। तो आइए मैं आपको दिखा देता हूँ कि जल्द से जल्द आपका मेरा वक्त ख़राब करते हुए। तो आपको पहले तो यहाँ पे एक यहाँ पे आपको देखिए एक पे इसको ढीला करना है। उसके बाद में इधर साइड में भी एक है, ये देखिए, इसको आपको ढीला करना है। तो ये मैं ढीला करके फिर आपको आगे कंटिन्यू रखता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने इसको ढीला भी कर लिया है, इधर साइड से भी उधर भी साइड से। तो हमें करना है क्या है कि हमें यहाँ से उसको राउंड करना है, इस वायर को हमारे है। और फिर यहाँ पे एक होल है, इस होल से मुझे पास करके इस होल से इधर के निकालना है। तो मैं आप करके फिर दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ से इसको अंदर किया, यहाँ पे टाइट किया, फिर यहाँ से निकाल यहाँ पे टाइट किया। पर ये मेरा थोड़ा एक क्रैक था, तो ये मेरा ख़राब है मतलब। पर मैंने आप लोगों के लिए सिर्फ ये दिखा दिया है आपको करके, फालतू की मेरे लिए फालतू की मेहनत और आपके लिए काम की, आपके पैसे बचाने की इलेक्ट्रिशियन से। और मैं आपको कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि मेरा ये वी गार्ड का ये वी गार्ड का 1 mm का वायर था कनेक्शन वाला, इसलिए मैंने इसके 10 वायर के स्ट्राइप्स लिए हैं। अगर आपका 1.5 mm है तो आप 7 लेंगे, आपको 2 mm तो आप 4 से 5 लेंगे। तो धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए, और मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।